पहले 1.25 कप पानी लेंगे, उसमें अदरक, तुलसी, लौंग, 3-4 लौंग डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक छोटी सी दालचीनी, इन सबको कूटकर शहद डालेंगे। अब 1 चम्मच शहद। अब इसे जब तक ये पानी जल ना जाए तब तक उबालेंगे। थोड़ा गुड़ उला दे मेरे को। आधा सा गुड़, ये ऑप्शनल है, डालना हो तो डाल सकते, नहीं डालना कोई नहीं। अब इसको हल्की आंच पे 10-15 मिनट के लिए, अब इसको 10 मिनट के लिए मंदी आंच पे उबाल ले लो। अब हम इसे उबाल लेंगे। अब ये पूरा हो चुका है, तो अब हम इसे छान देंगे। अब हम इसे छान लेंगे। ये हमारा काढ़ा बनके तैयार है। अब इसे गरम गरम ही पीना होगा, जिससे हमें कफ में, कोल्ड में अच्छा फील हो।